हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। तो गाइस कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सभी लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में हम लेके आ गए 85,000 के अंदर एक एडिटिंग गेमिंग पीसी बिल्ड लेके गाइस। तो गाइस आज की वीडियो में हमने MSI ब्रांड का 3060 ग्राफिक कार्ड लगाया जो कि हमारा 12 GB गाइस ग्राफिक कार्ड है। और इसी के साथ हमने इंटेल का प्रोसेसर यूज करा है i5 12600 के। जी हाँ गाइस, हमने के सीरीज यूज करी है इस पीसी बिल्ड में और 8 8 GB की 2 रैम यूज करी है। तो गाइस बात करते हैं ऑल ओवर पूरे पीसी के बारे में, हमने इसके अंदर क्या क्या चीजें यूज करी, तो वीडियो का अंत तक वॉच करते रहना। तो गाइस बात करते हैं पीसी के बारे में, उससे पहले मैं आपको बता दूं गाइस, अगर आपको भी ऐसा अमेजिंग पीसी बाय करना तो गाइस हमारी शॉप पर कर सकते हो जिसका नाम है अविगा रिटेल। हमारी शॉप का एड्रेस है 103 फर्स्ट फ्लोर विशाल भवन नेहरू प्लेस। और गाइस अगर आप घर बैठे बैठे ऑनलाइन परचेस करना चाहते हो तो वो भी बहुत आराम से कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा जिसका नाम है खरीदे.com। आप उस पर भी जाके इस पीसी को ऑर्डर कर सकते हो बहुत आराम से। तो गाइस जब बात करते हैं सबसे पहले प्रोसेसर के बारे में जो कि इस पीसी बिल्ड के अंदर हमने यूज करा, तो i5 12 जनरेशन का हमने प्रोसेसर यूज किया है 12600 के। इस प्रोसेसर के अंदर आपको 10 कोर 16 थ्रेड देखने को मिल जाता है जिसके अंदर आप गाइस गेमिंग कर लो चाहे एडिटिंग कर लो, आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलने वाली। गाइस उसी के बाद हमने इस प्रोसेसर के लिए मदरबोर्ड जो यूज किया वो अगर हमने गीगाबाइट ब्रांड की तरफ से B760M गेमिंग AC। जी हाँ गाइस, हमने DDR4 मदरबोर्ड इसके अंदर यूज करा है। और गाइस इस मदरबोर्ड के अंदर आपको 2 रैम स्लॉट देखने को मिल जाते हैं और वाईफाई ब्लूटूथ आपको दोनों इस मदरबोर्ड में देखने को मिल जाता है। और गाइस इस मदरबोर्ड के अंदर NVMe स्लॉट भी हमारे को देखने को मिल जाता है। इसीलिए गाइस हमने स्टोरेज के लिए क्रूशियल की P3 1TB NVMe गाइस इसके अंदर हमने यूज करे जिसकी स्पीड 3500 Mbps है। और गाइस उसी के बाद हम बात करें हमें रैम के बारे में, तो गाइस हमने रैम यूज करी XPG ब्रांड की तरफ से D30 GameX 8 8 GB की। गाइस दो हमने इसके अंदर रैम यूज करी है 3200 मेगाहर्ट्ज की, जैसे आपको दिख रहा होगा। तो गाइस उसी के बाद अगर हम बात करें अपने ग्राफिक कार्ड के बारे में, तो गाइस हमने इसके अंदर ग्राफिक कार्ड यूज किया MSI ब्रांड की तरफ से RTX 3060 12 GB का। गाइस हमने ग्राफिक कार्ड यूज किया ताकि गाइस आप गेमिंग करो या एडिटिंग करो तो आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम देखने को ना मिले इस प्राइस रेंज के अंदर गाइस, इसीलिए हमने इस ग्राफिक कार्ड को रखा है। और गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया मैंने प्रोसेसर 12 जेन हमने इसके अंदर यूज किया है। हमारे प्रोसेसर के साथ हमारे को गाइस स्टॉक कूलर देखने को नहीं मिलता, इसलिए गाइस हमने इसके अंदर लिक्विड कूलर यूज करा है 240 mm को, जो कि हमारे कैबिनेट में एकदम फिट बैठेगा। जैसे कि गाइस आप देख रहे हो हमारी व्हाइट कलर की कैबिनेट है, तो व्हाइट कलर का ही हमने इसके अंदर लिक्विड कूलर यूज करा है गेम डैश ब्रांड की तरफ से। और गाइस इसके बाद हम बात करते हैं अपनी पावर सप्लाई के बारे में, तो गाइस हमने पावर सप्लाई इसके अंदर 650 वोल्ट लगाई कूलर मास्टर ब्रांड की तरफ से जो कि हमारी 80+ ब्रोंज है। तो गाइस सभी चीजों के बारे में हमने बात कर लिया, अब बात करते हैं हमारी कैबिनेट के बारे में। तो गाइस हमने कैबिनेट इसके अंदर यूज किया व्हाइट कलर की गेम डैश ब्रांड की तरफ से गाइस E3 मैश व्हाइट कलर में गाइस हमने इसके अंदर यूज किया जिसके अंदर आप गाइस 240 mm तक का लिक्विड कूलर भी बहुत आराम से लगा सकते हो, 360 का नहीं लगेगा। अगर आपको 360 लगवाना हो तो फिर आपको कैबिनेट अपग्रेड करनी पड़ेगी। तो गाइस ऑल ओवर हमने सभी चीजों के बारे में बात करें, तो गाइस कैसे लगी आज की वीडियो आपको कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताना। तो गाइस अगर आपको भी ऐसा पीसी बाय करना हो तो गाइस हमारी शॉप पे कर सकते हो जिसका नाम है अविगा रिटेल। हमारी शॉप का एड्रेस है गाइस 103 फर्स्ट फ्लोर विशाल भवन नेहरू प्लेस। तो गाइस अगर आपको ऑनलाइन परचेस करना हो तो ऑनलाइन भी कर सकते हो हमारी वेबसाइट के थ्रू जिसका नाम है खरीदे.com। डिस्क्रिप्शन में आपको सभी चीजों का लिंक मिल जाएगा। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।